3 साल का वारंटी है। गुड मॉर्निंग, मेरा नाम पिंकू दास, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि मैंने क्रोमा स्टोर से डेल का कीबोर्ड लिया हूँ अपने लैपटॉप में यूज़ करने के लिए। और मेरा जो लैपटॉप का जो कीबोर्ड है वो काम नहीं कर रहा है, इसके लिए मैं जो स्टोर से लिया हूँ डेल का, तो आप लोगों को ये अनबॉक्सिंग करके दिखाऊँगा। तो आज का वीडियो थोड़ा ब्लॉग टाइप का होगा, तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। ताकि मेरा पहला एक्सपीरियंस के साथ आप लोगों को मैं बताऊंगा, ताकि इस चैनल पे मैं कभी आप लोगों को बताया नहीं था। तो आज मेरा पहला एक्सपीरियंस के साथ आप लोगों को बताऊँगा। तो चलते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ऐसा है मेरा मल्टीमीडिया कीबोर्ड, और आप लोग इसी तरह 3 साल का वारंटी है। मल्टीमीडिया, और इसमें ऐसा बॉक्स में आते हैं फ्रेंड। और ये सब कुछ मेनू कार्ड मेरा ऐसा कुछ है। तो फ्रेंड, ये रहा खेल में होकर आया है, और काफ़ी अच्छा है। अभी क्या है, मेरा जो लैपटॉप का कीबोर्ड काम नहीं कर रहा, इसके लिए ये इमरजेंसी के लिए मैं मंगाया हूँ, मतलब लेके आया हूँ क्रोमा स्टोर से। आप लोग अगर चाहे तो आप लोग भी ला सकते हो स्टोर से, नहीं तो अमेजन फ्लिपकार्ट में मंगा सकते हो। ऐसा है फ्रेंड, और इसका भी चालू करके देखते कैसे क्या है। तो फ्रेंड, अभी मेरा लैपटॉप लगा हुआ है, लगा दिया हूँ। तो अभी इसको चेक करते हैं। निकलते इसको खोल देते ऐसा। ये रहा, ऑन हो गए। ये जो लैपटॉप जो कीबोर्ड है वो काम नहीं कर रहा, ताकि क्या है कि ये थोड़ा ख़राब हो गया, 1-2 साल पड़ा रख दिया था, इसलिए इसकी वजह से चल नहीं रहा है। तो उसमें बहुत खर्चा आएगा, इसलिए ये ले लिया हूँ 579 का। और थोड़ा चालू होने पर थोड़ा टाइम लगता है। इसमें क्या है, ट्रेन विंडो काम नहीं कर रहा है। वो अभी इसमें ट्रेन विंडो है, तो उसमें थोड़ा हैंग मार रहा है, और अभी बनवाने लेके जाना है कल परसों, तो टाइम लगेगा। तो फ्रेंड देख सकते हो, ये पूरा लाइट आ गया, ये रहा।